अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने किचन में बना रहे हैं कहवा। नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत बेहतरीन कहवा है। और ये आजकल मौसम चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नज़ला और खांसी बुखार हो रहा है। तो चलते हैं इसकी रेसिपी के लिए। इसके लिए हमने पुदीने के पत्ते लिए। पुदीना ठंडा भी होता है और पेट की बहुत सी बीमारियों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो सम टाइम ऐसा होता है कि पेट डिस्टर्ब हो जाता है, उसकी वजह से भी नज़ला हो जाता है। तो हम पुदीना लेंगे, क्योंकि इसकी तासीर गर्म है कहवे की, तो पुदीना थोड़ा इसको सही रखेगा। अजवाइन लेंगे। अजवाइन भी पेट की बीमारियों के लिए और नज़ले के लिए बहुत बेहतरीन है और इससे बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। अदरक लेंगे। अदरक का छोटा टुकड़ा लेंगे। अदरक जो है रेशे को ख़त्म करती है, बलगम खांसी को दूर करती है, गले की ख़राबी को भी बहुत फ़ायदा पहुँचाती है। साथ में ये दालचीनी के टुकड़े लेंगे। दालचीनी जो है हमारे लिए वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। गले की जो दर्द होता है और ख़राश आ जाती है, उसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और ये नज़ले में फ़ायदा देती है। छोटी इलायची लेंगे। इसकी तासीर थोड़ी ठंडी होती है और ये ना नज़ले में ये भी बहुत फ़ायदा देगी, क्योंकि कहवा बहुत गर्म होगा तो इसके लिए इसको सही रखेगी। इसलिए हम इसमें छोटी इलायची ऐड करेंगे ताकि पेट डिस्टर्ब ना हो। ज़्यादा गर्म ले लेंगे तो उससे भी फिर पेट और ख़राब होता है और तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो इसलिए हम इसमें छोटी इलायची ले रहे हैं। एक लौंग लेंगे। लौंग जो है ये गले के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। लौंग जो है खांसी में और गले में जो होती है दर्द होता है, तो गले के दर्द के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है, गले की खराश के लिए। तो इसलिए हम लौंग इसमें ऐड करेंगे। अब पानी हम लेंगे 1 से 1.5 कप के करीब हम इसमें पानी लेंगे और इसमें ये सब चीज़ें ऐड कर देंगे। अब इसे मीडियम से लो फ्लेम पे हम इतनी देर पकाएंगे कि पानी हमारा 1 कप रह जाए, खूब अच्छी तरह पक जाए पानी। और ये इसकी जो ये चीज़ें डाली हैं इसमें अच्छी तरह इनका वो हो जाए, ताकि 1 कप रह जाए पानी 1.5 कप से। तो फिर हम इसे डिश आउट करेंगे। अब इसमें बॉयल नहीं आया, बॉयल होने तक इसे इसी तरह पकाएंगे। जब इसमें बॉयलिंग आ जाएगा और पकना शुरू हो जाएगा तो इसे ढक के रख देंगे और इतनी देर हम इसे पकाएंगे कि तकरीबन ये 1 कप रह जाए। अब बॉयलिंग आनी शुरू हो गई है। जब बॉयल आ जाएगा अच्छा सा, फिर इसे हम ढक देंगे 2 से 3 मिनट। इसे ऐसे ही दम पे रखेंगे और 2 से 3 मिनट बाद जब दम आ जाएगा अच्छा सा, तो फिर इसे हम निकाल लेंगे। बहुत फ़ायदेमंद है। सर्दियों में आप इसे 2 टाइम पिएँ, रात को और सुबह में, तो इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। और ये अदरक की तो चाय भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। सर्दियों में आप पूरा सर्दियाँ सर्दियाँ अदरक की चाय पिएँ तो इससे नज़ला ज़ुकाम और खांसी बिल्कुल भी नहीं होगा। बहुत ज़्यादा फ़ायदे की अदरक तो वैसे भी। अब इसे दम पे रख देंगे चूल्हा बंद करके, और इसे 2 से 3 मिनट बाद जब दम आ जाएगा फिर उसको निकाल लेंगे, छान लेंगे कहवे को। साथ में इसमें हम शहद 1 टीस्पून शहद भी ऐड करेंगे। शहद के तो वैसे ही बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं शहद के तो वैसे भी नज़ले में और खांसी में हर चीज़ में शहद बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है और वैसे भी शहद के बहुत फ़ायदे हैं। साथ में लेमन है, लेमन के 2-3 ड्रॉप इसमें हम ऐड करेंगे। ज़्यादा नहीं ऐड करना, बस 2 से 3 ड्रॉप इसमें ऐड करेंगे। नींबू भी गले के लिए और इसके लिए नज़ला खांसी में इसके नज़ले में बहुत फ़ायदा देते हैं, गले के दर्द में ना। तो नींबू के हम बस 1 से 2 ड्रॉप, ज़्यादा ड्रॉप नहीं डालेंगे, वो 1 से 2 ड्रॉप बस इसमें इस तरह हम ऐड करेंगे और फिर इस कहवे को इंजॉय करेंगे। अब हमारा कहवा रेडी हो गया है। आप सब ज़रूर बनाइएगा, इसको ट्राई कीजिएगा और 2 टाइम पीजिएगा। इससे फिर आपकी तबीयत बेहतर होगी। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फूड विद स्पाइस को। अल्लाह हाफिज़।